हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज मेरे किचन में बन रहा है बथुआ के पराठे। तो गाइस आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर ये आपको पराठे अच्छे लगे तो एक बार ज़रूर घर पे आप ऐसे बना के ट्राई कर सकते हो, तो बहुत अच्छे बनते हैं। और लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहें।